वालेकुम यहाँ पे मैं हूँ यूज़ कर रही हूँ टू पॉइंट फाइव एम एम और वोल है थ्री प्लाई की मैजिक रिंग बनाएंगे एक दो और तीन तीन चेन फिर इसके साथ ही यहाँ पे डबल क्रोशे यहाँ पे हम चौदह डबल क्रोशे बनाएंगे इस मैजिक रिंग के अंदर यहाँ पे मैंने चौदह डबल क्रोशे बनाई हैं अब इस आगे को खींचेंगे फिर यहाँ पे स्लिप स्टिच करेंगे एक दो तीन चार चार चेन और अब उससे नेक्स्ट स्टिच के अंदर यहाँ पे वन डबल क्रोशे फिर वन चेन वन डबल क्रोशे वन चेन वन डबल क्रेशे वन चेन इसी तरह हम इसको यहाँ तक बना लें पे मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है अब एक दो और तीन तीसरे चेन के अंदर स्लिप स्टिच करेंगे फिर एक दो और तीन तीन चेन इसी के साथ यहाँ पे वन डबल क्रेशी फिर वन चेन और नेक्स्ट यहाँ पे वन और ये टू दो डबल क्रेशे फिर वन चेन यहाँ पे फिर ए और ये दो दो डबल क्रेशे वन चेन इसी तरह हम इसको एंड तक बना लें ये राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया है अब यहाँ पे स्लिप स्टिच करेंगे एक दो और तीन तीन चेन लेंगे इसके अंदर वन और सेम इसी स्टिच के अंदर टू तो, इस तरह फिर वन चेन वन डबल क्रेशे एक और सेम इसी स्टिच के अंदर टू तो, फिर वन चेन वन डबल क्रेशे एक और ये तो इसी तरह इसको हम एंड तक बना रहे ये राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया है अब यहाँ पे एक दो और तीन तीन चेन यहाँ वन डबल क्रेशे फिर नेक्स्ट यहाँ पे हम इंक्रीज करेंगे टू डबल क्रेशे सेम स्टिच में बनाएंगे तो इस तरह ये एक दो तीन चार हो जाएंगी फिर वन चेन वन डबल क्रेशे टू यहाँ पे अब हम थ्री और फोर सेम स्टिच में टू डबल क्रेशे बनाएंगे इसी तरह इस राउंड को हम एंड तक बना लेंगे और उसके बाद नेक्स्ट फाइव डबल क्रेशे फिर सिक्स सेवन एट इस तरह एक एक को बढ़ाते जाएंगे और एंड तक बना लेंगे यहाँ पे मैंने इसको बना लिया है देखें एक दो तीन चार पाँच छः और सात यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात यहाँ पे सात डबल क्रेशे हैं अब हम इसे नेक्स्ट बनाएंगे एक दो तीन तीन चेन यहाँ पे डबल क्रेशे बनाएंगे एक दो तीन और चार चार डबल क्रोशिए फिर वहाँ पे वन टू टू चेन इसे नेक्स्ट स्टिच के अंदर वन टू थ्री और ये फोर फोर डबल क्रोशिए फिर वन टू फिर यहाँ पे अब वन डबल क्रेशे टू थ्री और ये फोर चार डबल क्रेशे यहाँ पे फिर एक और दो दो चेन यहाँ पे अब वन टू थ्री और अब इस जगह पे फोर चार डबल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन इस डबल क्रेश के ऊपर वन डबल क्रेशे इसी तरह यहाँ पे भी फोर डबल क्रेशे बनाएंगे फिर एक और दो दो चेन नेक्स्ट यहाँ पे वन टू थ्री और ये फोर फोर डबल क्रेशे फिर टू चेन इसी तरह इसको हम बनाते हुए एंड तक बना लेंगे इस राउंड को मैंने कंप्लीट कर लिया है अब यहाँ पे स्लिप स्टिच करेंगे एक चेन लेंगे और धागे को कट कर देंगे फिर इसको बैक साइड में हाइडे एक दो तीन और चार चार चेन बनाएंगे फिर यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे एक और ये दूसरी दो ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे देखिए इस तरह फिर एक दो दो चेन लेंगे और नेक्स्ट यहाँ पे हम फिर ट्रिपल क्रेशे बनाएंगे एक और ये दो और ये तीन तीन ट्रिपल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन नेक्स्ट यहाँ पे फिर ट्रिपल क्रेशे बनाएंगे इसी तरह इसको एंड तक बना लेंगे यहाँ पर मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है अब यहाँ पे इस चेन के अंदर स्लिप स्टिच करेंगे फिर एक चेन लेंगे और धागे को कट कर देंगे अब यहाँ पे हम येलो कलर का धागा यूज़ कर रहे हैं इसको इसके साथ अटैच करेंगे इस धागे को अंदर की तरफ इस डालते हुए एक चेन बनाएंगे और फिर यहाँ पे सिंगल क्रेशे एक दो तीन यहाँ पे अब चेन लेंगे एक और ये दो दो चेन फिर यहाँ पे एक दो तीन और ये चार चार सिंगल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन नेक्स्ट यहाँ पे फिर फोर सिंगल क्रेशे दो तीन और ये चार फोर सिंगल क्रेशे इसी तरह हम इसको एंड तक बना ये राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया है अब नेक्स्ट हम ग्रीन कलर का धागा यूज़ कर रहे हैं फिर ये जो सेंटर में है उससे हम इसको स्टार्ट करेंगे यहाँ पे हम चेन बनाएंगे एक दो तीन और चार चार चेन और फिर इसके साथ यहाँ पे वन डबल क्रेशे फिर वन चेन और सेम इसी जगह पे वन डबल क्रेशे बनाएंगे ये देखें इस तरह फिर एक और दो दो चैन फिर नैस यहाँ पे ये जो दूसरी है ट्रिपल क्रेशे उसके अंदर से डबल क्रेशे बनाएंगे वन डबल क्रेशे वन चैन फिर वन डबल क्रेशे वन चैन और सेम इसी जगह पे वन डबल क्रेशे देखिए इस तरह फिर एक और दो दो चैन यहाँ पे फिर वन डबल क्रेशी वन चेन वन डबल क्रेशे फिर वन चेन और इसी जगह पे वन डबल क्रेशे इसी तरह इसको बनाते हुए हम एंड तक बना लेंगे यहाँ पे ये ग्रीन कलर का जो था राउंड वो मैंने कंप्लीट कर लिया था और इस तरह मैंने येलो कलर का राउंड भी बनाया है वन डबल क्रेशे टू थ्री और ये फोर चार डबल क्रेशे यहाँ पे फिर इसके अंदर ये जो चेन बनाई थी हमने इसके अंदर वन डबल क्रेशे फिर नेक्स्ट जो चेन है वहाँ पे वन डबल क्रेशे फिर इसी जगह पे फोर डबल क्रेशे बनाएंगे वन डबल क्रेशे टू तो थ्री और ये फोर चार डबल क्रेश यहाँ पे फिर नेक्स्ट इस जगह पे वन डबल क्रेश और यहाँ पे भी वन डबल क्रेश अब इस जगह पे हम स्लिप स्टिच करेंगे जो थ्री चेन बनाए थे उसके अंदर फिर एक दो तीन और चार चार चेन लेंगे यहाँ से एक दो तीन तीन को स्किप करेंगे और फिर यहाँ पे फोर सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक दो तीन और ये चार फोर सिंगल क्रोशे फिर एक दो तीन और चार चार चेन यहाँ से तीन को स्किप करेंगे और चौथे के अंदर फिर सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक दो तीन और ये चार फोर सिंगल क्रेशे बनाएंगे यहाँ पे और फिर चेन बनाएंगे एक दो तीन और चार चार चेन स्किप तीन और फिर सिंगल क्रेशे इसी तरह हम इसको एंड तक बना लेंगे यहाँ पे ये राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया है अब इस जगह पे हम डबल क्रेशे बनाएंगे एक दो और तीन तीन डबल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन और इसके अंदर स्लिप स्टिच करेंगे फिर यहाँ पे वन टू और थ्री तीन डबल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन इस जगह पे स्लिप स्टिच करेंगे फिर तीन डबल क्रेशे एक दो और ये तीन तीन डबल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन और इस जगह पे स्लिप स्टिच देखें इस तरह फिर यहाँ पे अब तीन डबल क्रेशे बनाएंगे एक दो और ये तीन तीन डबल क्रेशे इस तरह यहाँ पे टोटल बारह डबल क्रेशे बन गए हैं अब इस जगह पे तीसरी स्टिच के अंदर सिंगल क्रेशे बनाएंगे फिर इसी तरह वन डबल क्रेशे टू थ्री तीन डबल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन इसके अंदर स्लिप स्टिच करेंगे फिर डबल क्रेशे बनाएंगे एक दो और ये तीन तीन डबल क्रेशे फिर एक और दो चेन यहाँ पे स्लिप स्टिच करेंगे फिर नेक्स्ट एक डबल क्रेशे ये दो और ये तीन तीन डबल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन इस जगह पे स्लिप स्टिच करेंगे फिर नेक्स्ट यहाँ पे डबल क्रोशे बनाएंगे एक दो और ये तीन तीन डबल क्रोशे यहाँ पे देखें इस तरह फिर नेक्स्ट ये एक दो और तीन तीसरे स्टिच के अंदर सिंगल क्रोशे बनाएंगे इसी तरह इसको बनाते हुए हम एंड तक बना लेंगे